हेलो दोस्तों, मैं आज बताने वाला हूँ वन प्लस टीवी में एलईडी टीवी अगर साउंड नहीं आ रहा है तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है। ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो में। आपको देखिए, सबसे पहले आपको बैक करके सेटिंग में आ जाना है। सबसे पहले बैक करके आप सेटिंग में आ जाइए, सेटिंग को ओपन करिए, अब नीचे एकदम आ जाइए डिवाइस परफॉर्मेंस में। ओके करेंगे तो एकदम से नीचे आएंगे तो साउंड का सिस्टम दिया, साउंड ओपन करेंगे। देखिए सिस्टम मोड रहता है, सिस्टम मोड आपको ऑफ़ नहीं करना, ऑन करके ही रखना। बाई चांस कभी कभी ऐसा होता है कि ये ऑफ़ हो जाता है, कभी कोई बटन रॉन्ग दब गया तो ऐसा हो जाता है, तो आपको नहीं करना है। फिर नीचे आएंगे साउंड, ये भी आपको साउंड को अभी आपको ऑन करके ही रखना है, ऑफ़ करके ही रखना है, ऑन नहीं करना है, क्योंकि अगर आपका घर बड़ा है तो ये ऑन करना है उसको। उसके बाद एकदम से नीचे आएंगे, मैं आपको बताने वाला हूँ। एकदम से नीचे आएंगे, ये सिस्टम टीवी, कभी कभी ये सिस्टम का ही सेटिंग का रहता है। अगर आप कभी नहीं साउंड अलग से स्पीकर नहीं आपने लगाया है तो उस टीवी स्पीकर पे ही रखना है आपको, नहीं तो फिर आपको रीसेट टू डिफ़ॉल्ट करना है। ऑल रीसेट करके साउंड सिस्टम को पूरा रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर देंगे अगर आप, तो ये पूरा सिस्टम आपका, मैं करूँगा नहीं क्योंकि मैं ये कर नहीं सकता, क्योंकि टीवी अभी ओके है। आपको बता रहा, अगर कभी नहीं आया आपके टीवी में साउंड तो रीसेट टू डिफ़ॉल्ट करेंगे तो आपका ये पूरा सिस्टम से हो जाएगा। अगर सॉफ्टवेयर का इशू रहेगा तो हो जाएगा, अगर हार्डवेयर का प्रॉब्लम कुछ रहा तो फिर आपको फिर नज़दीकी सर्विस सेंटर में कंप्लेंट रजिस्टर किया। अगर आपकी टीवी वारंटी में है तो नहीं है करे। और एक इशू हो सकता है कि अबाउट में जाएंगे तो सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन रहता है। अगर सिस्टम का अपडेट रहता है, सिस्टम अपडेट नहीं हुआ रहता तो भी ऐसा प्रॉब्लम तो आप उसको चेक कर लेंगे। नेक्स्ट अपडेट हमारा कब अगर अपडेट हुआ रहेगा तो ये ऐसा प्रॉब्लम फिर नहीं क्रिएट होना चाहिए। तो फिर आपको अगर कोई हार्डवेयर से इशू रहेगा फिर आपको कंप्लेन रजिस्टर कराना रहेगा सर्विस सेंटर। अगर आपकी टीवी वारंटी में तो ऑथराइज में कराइए, नहीं वारंटी है तो भी आप कंप्लेन करिए, टेक्नीशियन आके देख कर जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, अगली वीडियो